बॉलीवुड एक्टर्स होते क्या हैं और वो दिखाते क्या हैं, इसमें बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। एंड वैसे भी ये बात कोई छुपाने वाला तो रह नहीं गया, वो खुद पर्सनली भी क्या फील करते हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। एज अ सेलिब्रिटी उनको करना वही है जो उनकी पीआर टीम उनको बताएगी, क्योंकि ऑब्वियसली उनको अच्छा जो दिखना है। और वैसे भी ऑडियंस अपनी फेवरेट सेलिब्रिटी को कोई भी गलत काम करते हुए देख नहीं सकती, क्योंकि हमारे आसपास भी है कुछ ऐसे लोग जो सेलिब्रिटीज को भगवान मान लेते हैं। तो सेलिब्रिटीज भी सिर्फ अपनी अच्छाई ही दिखाने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं। एक बात याद रखना, दुनिया में ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जिसने आज तक अपनी लाइफ में कोई भी गलती नहीं की। लेकिन जब आप एक पब्लिक फिगर बन जाते हैं तो फिर लोग आपकी स्क्रीन वाली लाइफ को देखकर ही आपका कैरेक्टर डिस्क्राइब करते हैं, इसलिए वो भी अपनी असलियत छुपाते फिरते हैं। अभी रिसेंटली बॉलीवुड एक्ट्रेस भूमि पेडनेकर के ऊपर हिपोक्रेसी, फेक शो ऑफ, पब्लिसिटी, इनफैक्ट ये सब दोगलापन है जैसा टैक्स लगा दिया गया। देखो भाई, अभी पूरे देश में ना इतना जान फार गर्मी हो रहा है कि बेचारी भूमि पेडनेकर को भी धूप में उड़ती हुई चिड़िया के ऊपर दया आ गया और वो अपना नाम का गमला लेकर उनको पानी पिलाने पहुंच गई। अब इस पूरे कार्यक्रम के फोटोज और वीडियोस बाहर आने के बाद लोगों की प्रतिक्रियाएं थोड़ी अलग सी दिखाई दी। मतलब भूमि पेडनेकर जो मैसेज देने गई थी वो तो जाए चूल्हे में, पर उनके हाईली एक्सपेंसिव आउटफिट को देखकर कुछ लोग थोड़ा ज्यादा ही ऑफेंड हो गए। मतलब उनके ओवर एक्सपेंसिव आउटफिट एंड कॉस्टली सनग्लासेस देखकर ही लोग उनको जज कर दिए। आप यहाँ पे कोई सोशल मैसेज देने आई हैं या फिर अपने एक्सपेंसिव ब्रांडेड आउटफिट का शो ऑफ करने? ऊपर से पहली बात तो ये कि अपने घर से इतनी दूर आकर गमला रखने की जरूरत क्या थी? अच्छा चलो, अगर गमला रख भी दिया है तो इसको रेगुलरली आके भरेगा कौन? क्योंकि आप तो एक बार भर के फोटो खिंचा के घर चले जाएंगे, उसके बाद चिड़िया पानी नहीं पिएगी क्या? अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। वैसे भाई, चाहे ये सब एक ड्रामा हो या फिर इसमें थोड़ी सी भी अगर हकीकत हो, पर देखो यार, गर्मी बहुत हो रही है, अपना ख्याल रखिए और थोड़ा मेरा भी ख्याल रखिए। वीडियो वगैरह थोड़ा लाइक सब्सक्राइब करिए। प्यार नहीं करते क्या आप हमसे? थैंक्स फॉर वॉचिंग।